जिंदगी एक बार मिली है, इसे अपनी बाहें खोलो और उस पल को कैद कर लो। कहते हैं ना, असली मज़ा मंजिल का नहीं सफ़र का होता है, और उस सफ़र में जो पल आते हैं, लोग मिलते हैं, बहुत अच्छा भी लगता है, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। वो पल, वो एहसास कैसे मैं बयां करूँ।